आज मैंने मंगाया है बोट का फिनिक्स ब्लूटूथ स्पीकर और ये मैंने मंगाया है अमेज़ोन से और ये मेरे को पड़ा है कुछ 2700 का। आप ये देख सकते हैं, ये है। और आज मैं स्क्रीन अनबॉक्सिंग करके आपको उसका साउंड टेस्ट भी करूँगा, बेस टेस्ट भी करूँगा, आपको दिखाने वाला हूँ। और ये कुछ इस तरीके से हमने बता दिया। देख सकते हैं उस करके इसका अमाउंट कितने का पड़ा है मेरे को। एक महीने के अंदर है, आप देख सकते हैं। ये सामने से ये इस तरीके से है, साइड का इस तरीके से, और इस साइड इसका फंक्शंस लिखे हैं। ब्लूटूथ 4.2 है इसमें, और इसमें रबर डिज़ाइन है, SD कार्ड स्लॉट है, ट्रू वायरलेस साउंड फंक्शन है जिससे आप दो स्पीकर को एक साथ कनेक्ट कर सकते हैं जैसा JBL के स्पीकर से होता है। और ड्यूल 6 वोल्ट ड्राइवर्स एंड ड्यूल पैसिव रेडिएटर है। अप टू 8 आवर्स बैटरी बैकअप है। 360 डिग्री साउंड है और ट्राइपॉड एंड बाईसाइकिल माउंटेबल है ये, और IPS 6 वाटर रेजिस्टेंट भी है। और ये कुछ इस तरीके का है, इसमें आप देख सकते हैं। और अब मैं इसको अनबॉक्स कर देता हूँ। मैं ये सील इस तरीके से इसकी ब्रेक कर दी हमने। आप देख सकते हैं खोलते ही इस तरीके से इसमें दे रखा है यहाँ पे ये, और खोलने के बाद इस तरीके से दिखता है ये स्पीकर मिलता है। इस तरीके से पैक्ड है इस पे, आप देख सकते हैं। और ये काफ़ी हल्का है, ये काफ़ी हल्का स्पीकर है, छोटा सा बिल्कुल क्यूट सा दिख रहा है। और ये 3.5 mm ऑडियो जैक ये केबल है, चार्जिंग केबल दी है इसके साथ। और ये USB में इसके साथ आप रीड कर सकते हैं, काफ़ी हेल्प हो जाएगी आपके लिए। और ये इसका एक वारंटी कार्ड है बोट की तरफ से। और अब मैं इसको इसके बॉडी पर देखता हूँ इसमें क्या क्या है। ये आप देख सकते हैं, यहाँ पे ट्राइपॉड माउंट है, ये बोट की ब्रांडिंग करी गई है। और यहाँ पे जो ये है, इसमें भी बोट की ब्रांडिंग करी गई है। बेस रेडिएटर दोनों साइड हैं, आपको दो ड्यूल मिलते हैं। ये आपका ऑन करने का है, ये माइनस करने का, और बैक साउंड करने के लिए है। ये पॉज प्ले, और इसमें आपको माइक्रोफोन भी मिलता है जिससे आप कॉल भी उठा सकते हैं। और ये साउंड अप करने के लिए है। और यहाँ पे आप एक स्ट्रैप भी लगा सकते हैं, आप देख सकते हैं ये स्ट्रैप माउंट है। और यहाँ पे फिर आपको एक ऑक्स और चार्जिंग पोर्ट और SD कार्ड स्लॉट मिल जाता है। ये आप देख पा रहे होंगे, ये है कुछ इस तरीके से SD कार्ड स्लॉट और ऑक्स डालने के लिए चार्जिंग पोर्ट। ये फुल्ली वाटरप्रूफ है, IPS 6 वाटरप्रूफ वो मिला है इसको। और हम अब इसको अपने फ़ोन में कनेक्ट कर लेते हैं। एक मिनट, आप देख सकते हैं इसको मैं यहाँ से ऑन करता हूँ। कुछ थोड़ी सी साउंड आई और यहाँ पे बीप करने लगा है। और अब मैं अपने फ़ोन में स्कैन करता हूँ। बोट स्टोन स्पेनिक्स करके आ चुका है फ़ोन में। ब्लूटूथ से इसको कनेक्ट कर देते हैं, पेयरिंग हो रहा है और कनेक्टेड। इसमें भी थोड़ी सी बीप करी, इसने कनेक्ट हो गया करके। और अब मैं इसमें एक कुछ साउंड चलाता हूँ और ये आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से आवाज़ करता है ये।
और अब एक और साउंड चलाता हूँ मैं। ये इसकी फुल आवाज़ है, आप देख सकते हैं, सुन सकते हैं। Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go. और फ्रेंड्स, इसकी आवाज़ बहुत ही अच्छी है। और ये इसका छोटा सा साउंड टेस्ट था, और अभी मैं इसका बाकी रिव्यू भी करूँगा कुछ दिनों बाद। और ये मेरे को इसका काफ़ी अच्छा फीचर लगा फ्रेंड्स, इसमें आपको SD कार्ड स्लॉट भी मिलता है, और काफ़ी अच्छा स्पीकर है। अभी के लिए इतना ही फ्रेंड्स। बाकी आपको अगर ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इसको शेयर कीजिए। और अभी के लिए इतना ही। बाकी अभी बाद में मैं इसका रिव्यू भी लाऊंगा, जिसमें मैं इसका साउंड टेस्ट, वाटरप्रूफ है ये, तो इसका वाटर टेस्ट भी करना पड़ेगा, पानी में डालना पड़ेगा इसको। और बेस टेस्ट भी करूँगा, काफ़ी ऐसे सॉन्ग्स इसमें लगाऊंगा जो काफ़ी बेस है जिनमें, तो पता चल पाएगा इसका कैसा बेस है। ओके फ्रेंड्स, थैंक यू।